السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. لاسٹ کلاس میں ہم نے ٹاپکس کا ریویژن شروع کیا تھا. جس حد تک مجھے یاد ہے ہم نے حدیث دیکھ لی تھی کیا ہوتی ہے، اس کے علاوہ اثر خبر کو بھی دیکھ لیا تھا، مستر الحدیث کے بارے میں بات کی تھی، پھر حدیث کی قبولیت کی شروط ڈسکس کی تھی، اور پھر ہم پہنچے تھے کہ جب وہ قبول شروط پوری نہ ہو رہی ہوں تو جو اسباب الرد تھے کہ کس وجہ سے حدیث کو رد کیا جاتا ہے، اور اس میں ہم پہلا ریزن دیکھنا شروع ہوئے تھے کہ رد کرنے کی ایک وجہ ہوتی ہے اگر اس حدیث کی سند میں کوئی کلام ہو تو، یا سند میں کوئی ڈیفیکٹ ہو، سند میں کچھ ایشوز ہوں. اور پھر اس میں ہم نے دیکھنا شروع کیا تھا سب سے پہلے مرسل کو. تو مرسل میں کیا ایشو ہوتا ہے، کیا ڈیفیکٹ ہوتا ہے مرسل میں؟ جی، مرسل حدیث کون سی ہوتی ہے یا مرسل سند کون سی ہوتی ہے؟ جس میں صحابی مسنگ ہو، ٹھیک ہے، جس میں تابعی جو ہے وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ڈائریکٹ روایت کر دیں، اور تابعی نے جن صحابی سے اس حدیث کو اخذ کیا ہے ان کا ذکر نہ ہو، تو یہ روایت مرسل کہلاتی ہے. بالکل صحیح. اس کے علاوہ سقط کی کون سی قسم تھی، کہ سند میں سقط کس طرح کا اور آ سکتا ہے، کس طرح کا بریک آ سکتا ہے؟ ایک مرسل ہو گئی، دوسری کون سی قسم تھی؟ معضل. ٹھیک ہے جی، معضل. معضل کون سی ہوتی ہے؟ جی، معضل سند کون سی ہوتی ہے؟ نہیں، راوی کے کذاب ہونے سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے. ابھی سند میں جو ڈیفیکٹ ہے اس کی ہم بات کریں. جی، جب دو راوی کنٹینیوسلی ڈراپ ہو جائیں سند میں سے، سند کے بیچ میں سے، درمیان میں سے، ایسا ہو کہ دو راوی جو ہیں وہ کنزیکٹیولی ڈراپ ہو جائیں، دو یا دو سے زیادہ راوی، تو پھر وہ معضل کہلاتی ہے. صحیح. اور انہوں نے کون سا مینشن کیا تھا؟ اور انہوں نے مینشن کیا تھا معلق. معلق کون سی ہوتی ہے؟ جہاں پہ جو سخت ہے، ڈراپ ہے، وہ محدث کی سائٹ سے ہونا شروع ہو. ٹھیک ہے، محدث کی سائٹ سے اگر سخت ہونا یا انقطاع آنا شروع ہو تو پھر وہ معلق کہلاتی ہے. اگر صحابی والی سائٹ سے انقطاع آ رہا ہے تو مرسل، محدث والی سائٹ سے آ رہا ہے تو معلق، بیچ میں دو کنزیکٹو آ رہے ہیں تو معضل، اور پھر منقطع کیا ہوتی ہے؟ جو ان کے علاوہ کسی بھی طرح کا، بیچ میں کوئی ایک راوی چلے گیا، بیچ میں کوئی دو راوی جا رہے ہیں لیکن وہ کنٹینیوسلی نہیں ہے، تو پھر وہ پھر منقطع کہلائیں گے. ٹھیک ہے. اور جنرلی یعنی تمام، بائی ڈیفالٹ یہ تمام جو انقطاع ہیں یہ سند کو ویک کر دیتے ہیں، اس کو ضعیف کر دیتے ہیں، اور ایسی جو سند ہے وہ پھر قبول نہیں کی جاتی. لیکن ہم نے ڈسکس کیا تھا کہ ان میں کچھ ایکسیپشنز ہوتی ہیں، جیسے مرسل میں مرسل صحابی کی ایک بہت بڑی ایکسیپشن ہے، اس کے علاوہ کچھ کبار تابعین ہوتے ہیں، ان کی جو مرسل روایات ہوتی ہیں ان کے لیے علماء نے ایکسیپشنز رکھی ہیں. پھر معلق میں بھی ہم نے دیکھا تھا کہ کچھ معلقات ایسی ہیں جو کہ کسی ایسے محدث کی ہیں جن کو پھر دوسروں نے تحقیق کر کے ان کی اسناد کو کمپلیٹ کر کے بھی بیان کیا ہے، تاکہ ہم یعنی ان کی جو معلقات ہیں ان کو بھی قابل حجت مانا جا سکے.
ठीक है जी, ये थे सारे सख्त जो कि जाहिर होते हैं, और सख्त दूसरे होते हैं जो थोड़े से खुफिया होते हैं, सख्त सख्त अल खफी, वो कौन कौन से होते हैं? तदलीस, जबरदस्त, एक होता है तदलीस और दूसरा मुरसल अल खफी, सही, मुरसल अल खफी और तदलीस। मुरसल अल खफी क्या होता है? मुरसल अल खफी किस चीज को कहते हैं? इरसाल हो लेकिन खुफिया तौर पे, इसमें क्या खुफिया क्या होता है? इसमें सिमा साबित नहीं होता, ठीक है, या सिमा साबित नहीं होता या मुलाकात भी साबित नहीं होती, या अगर मुलाकात होगी तो सिमा साबित नहीं होगा, यानी जो रावी किसी शेख से बयान कर रहा है, असल में उसने उस शेख से कभी जो है हदीस कोई भी हासिल नहीं की है, यानी वो उन शेख का कभी स्टूडेंट नहीं रहा है, लेकिन वो उनका हम आसर है, और कभी ऐसा भी होगा कि उनकी मुलाकात भी साबित होगी, तो सुनने वाले को ऐसा लगेगा कि चूंकि ये दोनों हम जमाने के हैं और चूंकि इन दोनों की मुलाकात भी साबित है, तो हो सकता है कि इस रावी ने इन शेख से उस हदीस को अखज किया हो, लेकिन हकीकत में उस रावी ने उन शेख से कोई हदीस भी अखज नहीं की होती, सिर्फ हम आसर होते हैं, यानी एक टाइम में एग्जिस्ट किए होते हैं और कभी मुलाकात भी साबित होती है, दोनों एक दूसरे से मिले भी होंगे, लेकिन वो रावी असल में उन शेख के स्टूडेंट नहीं होते, ये होती है मुरसल खफी। और तदलीस क्या होती है? ठीक है, तदलीस का असल मकसद जो होता है वो सनद के ऐब को छुपाना होता है, ठीक है, सनद में किसी भी तरह का ऐब हो सकता है, उसको एक तरीके से छुपाया जाता है, या फिर सनद को एक ऐसे तरीके से बयान किया जाता है जिससे वो अपनी हकीकत से ज्यादा अच्छी लगे, मतलब आप समझ लें कि सनद का मेकअप कर दिया जाता है, ठीक है, सनद जैसी है उससे ज्यादा अच्छी लगे। अब इसमें मुख्तलिफ तरह की होती है, एक होती है तदलीसुल इस्नाद, उसमें हमने क्या देखा था कि क्या किया जाता है, उसमें रावी कभी कोशिश क्या करता है कि बीच में से एक वास्ते को हटा दे, अगर मेरे जो शेख हैं मैं अपने शेख का भी स्टूडेंट रहा हूं, तो मैं सनद में से अपने शेख को हटा देता हूं और डायरेक्ट उनके शेख से हदीस को बयान करने की कोशिश करता हूं, ठीक है, मैंने एक हदीस अपने एक शेख से सुनी और मैंने दूसरी हदीस उनके शेख से सुन ली थी, ठीक है, पहली हदीस मैंने अपने शेख से सुनी और दूसरी हदीस मैंने उनके शेख से भी सुन ली है, तो अब क्या हुआ कि मेरे ये दोनों शेख बन गए, लेकिन एक हदीस जो है वो मुझे डायरेक्ट बड़े से मिली है और एक हदीस बीच में एक वास्ते से मिली है, तो मैं दोनों हदीसों के लिए क्या कर लूं, या जिस हदीस में वास्ता भी है उसमें भी मैं क्या कर लूं, क्योंकि लोगों को तो पता है कि मैं उनका भी स्टूडेंट रहा हूं, तो मैं हदीस को ऐसे बयान करता हूं जिससे ऐसा लगे कि ये दूसरी हदीस ही मैंने डायरेक्ट उनसे ली थी और बीच में कोई वास्ता नहीं था, यानी बीच में से किसी को हटा दिया मैंने। कभी ऐसा भी हो सकता है कि बीच में वो रावी जयीफ हो जिसकी वजह से मैं नहीं चाह रहा कि मैं उनका जिक्र करूं, कभी ऐसा हो सकता है कि मैं अपनी सनद को ज्यादा बेहतर दिखाने के लिए कि मेरी सनद ज्यादा आली है, यानी इसमें कम रुआत हैं, कम बीच में वास्ते हैं, ये भी वजह हो सकती है, ठीक है, यानी जिनसे तदरीस इस्नाद में आमतौर पे क्या होगा कि जिनसे वो रिवायत कर रहे हैं उनसे मुआसरत भी साबित हो, मुलाकात भी साबित हो, लेकिन ये जो पर्टिकुलर हदीस है ये ना सुनी हो, दूसरी हदीसें सुनी होंगी, ठीक है, और दूसरी जो ऑनलाइन उन्होंने बताया है वो तदलीस शुयूख के शेख को किसी ऐसे नाम से जिक्र करना जिससे वो मारूफ और मशहूर ना हो, कोई उनकी ऐसी कुनियत बयान कर देना, कोई ऐसा लकब बयान कर देना जिससे जाहिरी तौर पे ऐसा लगे कि ये कोई और शख्स है, ठीक है, मैं एक ही टीचर से, एक ही शेख से 10 रिवायात करूं तो ऐसा लगेगा कि मैंने सारा इल्म इन्हीं से लिया था, तो इसकी बजाय मैं क्या करता हूं कि मैं 5 रिवायात उनके नाम से करता हूं और 5 रिवायात उनके लकब से करता हूं या उनकी कुनियत से करता हूं, ठीक है, या उनके जैसे हमारे यहाँ निकनेम होता है कि निकनेम से कर दूं अगर, तो उससे क्या क्या लगेगा कि मैं 2 अलग टीचर से 5-5 रिवायतें ली हैं,
तो उसमें ऐसा लगेगा कि मेरे शुयुख ज्यादा हैं। कभी ये वजह भी हो सकती है, कभी किसी के नाम को छुपाना भी हो सकता है, और भी रीजंस हो सकते हैं। ठीक है, तो तदलीस में क्या हो रहा होता है कि जाहिरी तौर पे तो ऐसा लग रहा होता है कि सनद मुत्तसिल है। क्यों? क्योंकि जिनसे मैं रिवायत कर रहा हूं उनसे, उनका मैं स्टूडेंट रहा हूं। ठीक है, लेकिन मैं सनद में कुछ ऐसी तब्दीली कर रहा होता हूं जो कि मैं जाहिर नहीं होने दे रहा होता कि इसमें ये कोई इशू आ रहा है। किसी शख्स को मैंने अगर हटा दिया लेकिन सीगा ऐसा इस्तेमाल किया जिससे मैं सराहत से झूठ नहीं बोल रहा, मैं ये कहूं कि उनसे रिवायत आई है या उन्होंने कहा, मैंने ये नहीं कहा कि मैंने उनसे सुना, उन्होंने कहा, तो बात तो सही है कि उन्होंने कहा, लेकिन मैं जाहिरी तौर पे इंप्रेशन ऐसा दे रहा हूं कि मैंने सुना, लेकिन मैं अल्फाज ये इस्तेमाल नहीं कर रहा। तो इसमें इस तरह का जो है एक तरीके से खुफिया धोखा है एक तरीके से। बोर्ड पर आज सच्ची बात है हिम्मत नहीं हो रही, माजरत के साथ। वैसे ये नोट्स में भी हमने चीजें लिखी हुई हैं तो उसमें भी आप देख लीजिएगा, आज के लिए थोड़ा सा एक्सक्यूज कर लें प्लीज। अच्छा, मुदल्लिसीन का कायदा क्या होता है, तदलीस के हवाले से क्या रूल है? मुदल्लिस जो होते हैं, नो इश्यूज, कोई ऐसी बात, बाय डिफॉल्ट मुदल्लिस या मुदल्लस रिवायत जो है वो कबूल नहीं की जाती। कुछ मुदल्लिसीन ऐसे होते हैं जो यानी जो वैसे काबिल कबूल होते हैं, तो वो अगर अगर सराहत के सीगे के साथ हदीस को बयान करें, यानी वो ऐसा सीगा इस्तेमाल ना करें जिसमें एहतमाल हो, बल्कि वो सराहत से अगर कहें कि हाँ मैंने सुना या मैंने देखा, तो फिर उनकी रिवायत को कबूल किया जाता है। लेकिन अगर वो गैर सरीह सीगे इस्तेमाल कर रहे हो, जैसे वो कहें कि उनसे रिवायत आई है या उन्होंने कहा, तो फिर उनकी रिवायत जो है वो एक्सेप्ट नहीं की जाती। अगर सिका रुवात हो तो उनकी तो मुदल्लस रिवायात को भी कबूल किया जा सकता है, किया जाता भी है। ठीक है, लेकिन आम तौर पे जनरली क्या है कि बाय डिफॉल्ट तदलीस जो है वो एक्सेप्टेबल नहीं है, और तदलीस जो है वो एक ऐब है, एक सख्त है, जिसकी वजह से रिवायत जो है वो ज़ईफ हो जाती है। ठीक है जी, तो हदीस को रद्द करने की वजूहात में से पहला जो मेजर रीजन था कि सनद में किसी तरह का ब्रेक आ रहा हो। अब वो ब्रेक जाहिर भी हो सकता है, जैसे कि मुरसल, मुअल्लक, मौदल और मुनक़ते, या फिर वो सख्त जो है वो खुफिया भी हो सकता है, जैसे कि तदलीस में या फिर मुरसल खफी में। ठीक है, उसके अलावा हदीस को कबूल ना करने की वजूहात जो होंगी उनका ताल्लुक किससे होगा? उनका ताल्लुक किसी पर्टिकुलर रावी से होगा। ठीक है, अब वो रावी के दो चीजों में किसी तरह का इश्यू हो सकता है, या तो रावी की किस में इश्यू होगा, या तो रावी की अदालत में इश्यू होगा, या फिर रावी के जाब्ते में इश्यू होगा। अदालत से क्या मुराद होती है? उसके उसका मुसलमान होना, उसका कैरेक्टर अच्छा होना, उसका नेकोकार होना, गुनाहों से बचना, ठीक है, अच्छी आदत अपनाना। और जाब्ता क्या होता है? उसका हदीस को महफूज करना। ठीक है, तो क्या वजह हो सकती है या क्या ऐसा तान हो सकता है रावी की अदालत में जिसकी वजह से उसकी हदीस को कबूल ना किया जाए? सबसे बड़ी वजह क्या होती है हदीस के उसमें कि एक रावी की बात को कबूल ना किया जाए? अगर वो झूठ बोले। ठीक है, अगर वो कज़्ज़ाब हो, काज़िब हो, और झूठ खासकर किस में बोले? अगर वो हदीस के मामले में झूठ बोल दे, तो फिर इनकी रिवायात कैसी होती है? मौजू अगर रावी हदीस में झूठ बोले तो फिर उस रावी की रिवायत जो है वो मौजू करार दी जाती है। ठीक है, यानी मौजू वो रिवायत होती है जिनकी सनद में कोई भी एक ऐसा रावी आ जाए जिसका हदीस के मामले में झूठ बोलना साबित हो। ठीक है, और अगर हदीस में झूठ साबित ना हो लेकिन दुनियावी मामलात में झूठ साबित हो, ठीक है, तो फिर उस रीजन को क्या कहा था? मुत्तहम बिल कज़ब। मुतहम बिल। ठीक है, कि इन पे झूठ की तोहमत है। तोहमत क्या है? यानी तोहमत सिर्फ उर्दू वाला तोहमत नहीं है ये, कि उनसे दुनियावी मामलात में या तो झूठ साबित है या फिर वो कोई ऐसी रिवायत बयान करते हैं जो उनके अलावा कोई और बयान नहीं कर रहा, और ये रिवायत जो है वो दीन के अमूमी मिजाज से जो है वो मुखालिफ लगती है। ठीक है, यानी वो कोई ऐसी रिवायत बयान कर रहे हैं जो कि जाहिरी तौर पे लग रहा है कि ये दीन
में ये बात नहीं होगी, और उनके अलावा कोई और ये बात कर भी ना रहा हो, उनके अलावा ये रिवायत कोई और ला ना रहा हो। अब इसे इनका झूठ साबित तो नहीं हो रहा, लेकिन इंडिकेशन इसी की तरफ जा रही है कि ये बात झूठी है। ठीक है, तो इन दोनों केसेस में ऐसे जो रावी होंगे उनकी रिवायत को छोड़ दिया जाएगा और उसको टाइटल क्या मिलेगा ऐसी रिवायत को, मतरूक का। ठीक है, मतरूक रिवायत जिसमें कोई ऐसा शख्स हो जो कि मुत्तहम बिल कज़िब हो। सही, मौजू रिवायत वो नहीं होती जो घड़ी हो, जी मौजू रिवायत वही होगी ना जिसमें कोई झूठा शख्स हो। तो जब एक सनद में कोई शख्स झूठा आ गया तो इसका मतलब है कि हमारा दिमाग अब इसी तरफ जाएगा कि इन्होंने इस हदीस में कोई झूठ घड़ा है। मौजू का वर्ड जो है वो वजह से निकला है, वजह किसी चीज को घड़ना, इसका एक माना इफ्तरा यानी कोई बात अपनी तरफ से बयान करना या घड़ लेना। ठीक है जी, तो या तो वो हदीस में झूठ बोले या फिर वो दूसरे मामलात में उनका झूठ साबित हो। झूठ के अलावा और क्या अदालत में नुक्स हो सकता है? अदालत में और किस तरह का नुक्स हो सकता है? फिस्क, फिस्क के वो गुनाह का इर्तिकाब करते हो। ठीक है, और अगर एक रावी जो है वो गुनाह का इर्तिकाब करते हो, फासिक हो, तो फिर उनकी रिवायत को एक्सेप्ट नहीं किया जाता। और उनकी रिवायत को किस कैटेगरी में डाला जाता है, उसको वर्ड यूज मुनकर, मुनकर, मुनकर रिवायत हो जाएगी जिसकी सनद में ऐसे रुवात हो जो के फासिक हो। ठीक है, और अदालत में क्या इश्यू हो सकता है? झूठ हो गया, गुनाह हो गया, जहालत हो, यानी रावी के बारे में हमें मालूम ना हो। फिर जहालत जो है वो दो तरह की हो सकती है। एक ये है कि हमें शख्स का ही नहीं पता कि ये शख्स कौन है, और आमतौर पर ऐसा कब होता है कि हमें शख्स का ही ना पता हो, जब उससे कोई और रिवायत ही ना कर रहा हो। ठीक है, अगर एक शख्स से सिर्फ मैं ही रिवायत कर रहा हूं, किसी को पता ही नहीं है कि वो कौन है, तो ऐसा शख्स क्या कहलाता है? मजहूलुल ऐन। ठीक है, मजहूलुल ऐन के ये एक ऐसा रावी है जिससे किसी और ने रिवायत ही नहीं की, तो हमें उसके बारे में कुछ पता ही नहीं है कि ये शख्स था कैसा। और दूसरी क्या सूरत हो सकती है कि वो मजहूलुल हाल हो, कि उनसे एक से ज्यादा ने रिवायत तो किया हो लेकिन उनके बारे में किसी ने ये ना कहा हो कि हाँ ये शख्स आदिल है, यानी उनकी तादील ना की गई हो, उनके बारे में किसी ने ये ना कहा हो कि भाई ये शख्स सिका है, ये शख्स ऐसे हैं जिनसे हदीस को लिया जा सकता है। ठीक है, तो जहालत जो है वो एक और रीजन है कि अगर किसी रावी की ये रावी की अदालत में क्यों प्रॉब्लम है, क्योंकि रावी के बारे रावी की अदालत साबित नहीं हो रही इसमें। जब रावी के बारे में पता ही नहीं है तो हमें पता ही नहीं है कि वो शख्स कैसा था, वो नेक था भी या नहीं था, फिस्क फजूर का इर्तिकाब तो नहीं करता था, हमें पता ही नहीं है। पांचवा रीजन झूठ हो गया, इत्तेहाम बिल कज़िब हो गया, फिस्क हो गया, जहालत हो गई, और तान में अदालत में एक और इशू क्या हो सकता है कि अगर रावी बिदत का इर्तिकाब करते हो। ठीक है, मुब्तदे हो, अगर रावी जो है वो बिदत का इर्तिकाब करते हो, अगर रिवायत अगर उनकी बिदत ऐसी हो जो कि कुफर का सबब बने, या वो ऐसी बिदत हो जिसकी उलमा ने तकफीर की हो, या उसकी बुनियाद पे किसी को काफिर करार दिया जाता हो, तो ऐसे शख्स की तो रिवायत बिल्कुल कबूल ही नहीं की जाएगी, क्योंकि अदालत में जो पहली कंडीशन थी वो क्या थी कि मुसलमान हो। ठीक है, तो अगर कोई ऐसी बिदत आ जाती है तो फिर उसकी रिवायत तो कबूल नहीं की जाएगी, लेकिन अगर कोई ऐसी बिदत हो उनकी जो कि फिस्क के दर्जे तक की हो, ठीक है, तो फिर उनकी रिवायत जनरली कबूल की जाएगी या नहीं की जाएगी? ठीक है, वैसे ये होगा कि यानी जहन इसी तरह जाएगा कि इनकी रिवायत कबूल नहीं की जानी चाहिए, लेकिन हम किस वक्त कबूल करेंगे, जब उनकी रिवायत जो है वो उनकी बिदत के हवाले से ना हो, और दूसरी एक कंडीशन जो कुछ मुहदिसी ने लगाई है कि वो अपनी बिदत की तरफ बुलाने वाला ना हो, यानी अपनी बिदत का दाई ना हो। ठीक है, और अगर रिवायत उनकी बिदत के हवाले से ही है तो फिर तो बिल्कुल कबूल नहीं की जाएगी। ठीक है जी, तो ये पांच रीजंस हो गए जो अदालत के हवाले से है, झूठ, तोहमा बिल कज़िब, फिस्क, जहालत वल बिदा। फिर कुछ और ऐसे रीजंस होंगे जिसका ताल्लुक किससे होगा, रावी की
अगर वो रिवायत सही हो मगर बीच में कोई झूठा रावी आए, अगर देखिए अगर कोई सनद ऐसी हो जिसमें कोई झूठा रावी हो और उसका मतन ऐसा हो जो कि किसी और सनद से साबित हो रहा हो, मिसाल के तौर पे एक ही रिवायत है, एक ही मतन है, उसकी दो असनाद है, ठीक है, दो सनद है, एक सनद बिल्कुल सही है जिसकी वजह से हमें ये तो तसल्ली हो गई कि मतन सही है, लेकिन दूसरी जो सनद है उसमें कोई रावी जो है वो झूठा है, तो फिर हम उस सनद को एक्सेप्ट नहीं करेंगे, ठीक है। जो मतन है, मतन को अगर सही मानेंगे भी तो इस सनद को नहीं मानेंगे, क्योंकि झूठे शख्स की, और खासकर अगर उसका हदीस में झूठ साबित हो तो फिर तो उसकी किसी बात को भी एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। उस मतन को क्यों एक्सेप्ट किया जा रहा है? क्योंकि वो किसी और सही सनद से साबित है। अगर उस सही सनद से साबित ना होता तो फिर इस मतन को भी एक्सेप्ट ना किया जाता। यानी देखें, ये फिर एक पूरा मौजू है, यानी पूरा एक सब्जेक्ट होता है वजह का, कि कभी ऐसा होगा कि जाहिरी तौर पर तो ऐसे लगेगा कि बात तो बहुत अच्छी है, ठीक है, कि ना दीन के मुखालिफ है बल्कि उसमें तो नेक अमल की तरफ रगबत भी की जा रही है वगैरह वगैरह, लेकिन अगर कोई ऐसी रिवायत हो, मौजू रिवायत हो जो सही असनाद से बिल्कुल साबित ना हो रही हो, तो उसको शरीयत का हिस्सा नहीं माना जाता, ठीक है, बल्कि ये एक गुनाह का काम है। जैसे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा था कि जिसने मुझ पे झूठ बांधा तो वो अपना ठिकाना जहन्नम में बना ले। इसमें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये शर्त नहीं लगाई थी कि वो झूठ जो है वो अच्छा हो या बुरा हो, आपने मुचलकन कहा कि जिसने मुझ पे झूठ, यानी जिसने मुझसे झूठ एसोसिएट किया, मेरी तरफ उसकी निस्बत की, यानी झूठ किस तरह एसोसिएट किया जाएगा कि भाई मैं कहूं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बात कही और वो बात आपने हकीकतन ना कही हो। इसी तरह हम अल्लाह ताला के बारे में झूठ किस तरह, यानी उनकी तरफ निस्बत कर सकते हैं कि हम कहें कि भाई अल्लाह ने ये कहा है और हकीकतन में अल्लाह ने ना कहा हो। अब उससे ये फर्क नहीं पड़ता कि वो बात जाहिरी तौर पर अच्छी थी या बुरी थी, ठीक है, तो जैसी ही बात हो उसको उस वक्त फिर एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। जहालत में मजहूलुल हाल का ये बताया था कि जहालत दो तरह की हो सकती है, एक है मजहूलुल ऐन और एक है मजहूलुल हाल। मजहूलुल ऐन का मतलब भी होता है, मिसाल के तौर पे मैं अगर आपको कहूं कि मैंने जो है वो किसे, मैंने जहांगीर से रिवायत सुनी है और आप में से कोई जहांगीर को जानता ही ना हो, तो आपके लिए तो वो शख्स एक तरीके से एग्जिस्ट ही नहीं करता, यानी आपको उसके बारे में कुछ पता ही नहीं है। तो जब हदीस में ऐसा होता है कि किसी रिवायत में कोई एक ऐसा शख्स आता है जिसका मुहद्दिसीन ने कभी सुना ही नहीं है, जिसके बारे में, जिससे कोई और कभी रिवायत कर ही नहीं रहा, तो वो तो शख्स बस एक नाम ही है, उसके पीछे कोई कोई शख्सियत तो है नहीं, ठीक है। तो ऐसे ऐसी जहालत को कहते हैं जहालतुल ऐन या मजहूलुल ऐन, कि उसकी जात ही नहीं पता कौन है, सिर्फ हमारे पास एक नाम है, कोई और शख्स ऐसा नहीं है जो उसके बारे में हमें कुछ बता सके। अगर किसी और शख्स ने उसको देखा है, मिसाल के तौर पर दो लोग हैं, एक मिसाल के तौर पे एक मदीना में एक मक्का में, और दोनों कहते हैं कि हाँ हमने उससे रिवायत ली है, तो कम से कम क्या है कि एक और शाहिद तो आ रहा है कि हाँ ऐसा कोई शख्स एग्जिस्ट करता है, तो वो शख्स तो अब मालूम हो गया, लेकिन उसका अगर हाल ना मालूम हो, हाल से मुराद क्या है हमारे कॉन्टेक्स्ट में, कि उसका कोई ऐसा रीजन जिसकी वजह से उसकी रिवायत को कबूल किया जाए, ठीक है, यानी उसकी अदालत साबित हो, तो फिर उसका मतलब है कि उसका हाल हमें मालूम है। अब वो अच्छा हाल भी हो सकता है, बुरा हाल भी हो सकता है, लेकिन अगर कुछ भी नहीं पता तो फिर हम कहेंगे मजहूलुल हाल, यानी एक ऐसा शख्स जिसके बारे में मुहद्दिसीन का या फिर इल्मुर रिजाल के जो उलमा है उनकी कोई कोई कलाम ही ना हो उस शख्स पे, कोई बात ही ना हो उसके हवाले से, यानी आप उनकी बुक्स में सर्च करें तो आपको उस शख्स का नाम ही, अगर नाम मिले भी तो सिर्फ इतना मिले कि इनसे जो है वो इन्होंने और इन्होंने रिवायत की है, बस कुछ नहीं पता कहाँ पैदा हुए, कैसे थे, मामलात कैसे थे, इल्म के एतबार से कैसे थे, तो ये जो है फिर मजहूलुल हाल कराएंगे, ठीक है जी। जब्त के हवाले से या जब्ते के हवाले से कैसी कैसी प्रॉब्लम्स हो सकती हैं या कैसे डिफेक्ट्स हो सकते हैं? एक तो ये है कि बहुत बड़ी बड़ी मिस्टेक्स करते हो, ठीक है, यानी ऐसे मामलात में मिस्टेक्स आ जाती हो जहां पे एक आम शख्स से बोले कि भाई इतना तो हमें भी बताया कि ऐसा नहीं होना चाहिए था, यानी एक ब्लंडर्स हो रहे हो, ठीक है। दूसरा गफलत हो, गफलत किस चीज में हो? जब्त में। जब्त जब्त कितनी तरह का था? दो तरह का, एक था जब्तुल किताबा किताब में, और एक था जब्तुल सदर के यानी याद करना। इसमें गफलत किस तरह की हो सकती है? अगर किताबा हो तो किताबत में किस तरह की गफलत हो सकती है? अगर किताब में लिखते वक्त भी सही अटेंशन नहीं थी, ठीक है, इंक फैल रही है, कॉपी
कौन सा पेज आगे था कौन सा पेज पीछे था, उस्ताद ने कब बोलना शुरू किया, कब किसी और की बात आ गई, कब कुछ कुछ इसमें डिफ्रेंशिएट नहीं करे, तो ये भी गफलत है। लिख लिया फिर उस किताब को प्रोटेक्ट नहीं किया, जिस चीज से बचाना चाहिए था नहीं बचाया, ये भी एक गफलत है। अगर याद करने की बात करें, सही तरीके से सुन ही नहीं रहा, अगर एक शख्स एक जगह एक महफिल में बैठा है, एक मजलिस में बैठा है, मुहद्दिस कोई हदीस बयान कर रहा है, उसकी अटेंशन इधर उधर थी, ये भी गफलत है। अगर याद करने में, मिसाल के तौर पे याद करने का फिर एक क्या होता है कि आमतौर पर हमें रिवाइज करना पड़ता है, और उसने कभी रिवाइज ही नहीं किया, 5 साल बाद वो आगे वो रिवाइज बयान कर रहा है, कहीं 5 साल बाद में, 5 साल पहले मैंने बात सुनी थी, तो ये भी एक तरह की गफलत है। तो अगर फहश गलत हो या फिर कसरतुल गफला हो, तो फिर उनकी रिवायत को भी क्या टाइटल मिला था, मुनकर रिवायत हो। ठीक है जी, और क्या इशू था जब्त में? रावी को क्या हो जाए, वहम हो जाए। ठीक है, रावी को वहम हो जाए कि वो एक गलत बात को सही समझ बैठे, ठीक है, गलत बात को सही समझ बैठे, और वो उसको यानी उसमें शक में ना हो। कभी अगर रावी शक में होते हैं तो वो बयान कर देते हैं, ठीक है, जैसे आपने कभी कुछ रिवायत में देखा हो कि वो एक वर्ड बोलते हैं और फिर उसके बाद कहते हैं औ हादा। मिसाल के तौर पे एक वो जो हदीस है कि किसी नमाजी शख्स के आगे से गुजरना जो है, उसमें जो बयान है, मुझे हदीस इतना याद नहीं है, तो उसमें उन्होंने कहा कि या तो 70 दिन था या 70 साल था, शायद इस तरह की कुछ है, तो वो उन्होंने बयान कर दिया कि मुझे सही तरह याद नहीं है, यानी रावी शक में था लेकिन रावी ने अपना शक बयान कर दिया। शक बयान करने में क्या है कि उसने वाजे कर दिया कि भाई मुझे सही तरह याद नहीं है, ठीक है। लेकिन वहम में क्या होता है, वहम में वो शख्स अपनी बात को सही समझ रहा होता है लेकिन हकीकत में वो गलत होता है, और हमें कैसे पता चलता है कि हकीकत में वो गलत है, कुछ और रीजंस हो सकते हैं, कुछ और एक्सटर्नल फैक्टर्स हो सकते हैं, ठीक है, कभी हो सकता है कि मुहद्दिस को कोई और वजह मिल जाए, या कभी कोई किसी दूसरे शख्स की रिवायत हो सकती है, वो आके ये बयान कर दे कि भाई असल मामला इस तरह नहीं था, कभी उनको इस तरह का वहम हो सकता है कि मिसाल के तौर पर उनसे तारीखी गलती हो जाए, तारीखी गलती क्या है कि उनको याद ना हो कि कौन सा मामला पहले हुआ था कौन सा मामला बाद में हुआ था, या भूल जाए कि वो शख्स उस वक्त मुसलमान था भी या नहीं था, ठीक है, कभी ऐसा भी हो सकता है कि एक वाक्या हुआ था या नहीं हुआ था, वो भी सही तरह जहन में नहीं रहता, ठीक है। तो आमतौर पर वहम से रिलेटेड जो मिस्टेक्स होती है वो फिर इल्लत के अंदर आ जाती है, जिसको फिर मुअल्लल कहा था। जब्त में वीकनेस की एक और इंडिकेशन क्या होती है, किस तरह जाहिर होता है कि एक शख्स का जाप्ता कमजोर था? अगर उसका हाफजा कमजोर हो तो किस तरह पता चलता है कि इनका हाफजा कमजोर था? ठीक है, एक तो है कि हाफजा बुरा था, ठीक है, एक और तरीका क्या होता है कि अगर वो अपने से ज्यादा सिखा रुआत की मुखालफत कर रहे हो, ठीक है, तो उससे भी हमें पता चल जाता है कि भाई इनके जब्त में कुछ इश्यू आ रहा है, कि वो बात जो दूसरे किसी और तरीके से बयान कर रहे हैं और ये किसी और तरीके से बयान कर रहे हैं, या फिर एक वो रावी जो इनसे ज्यादा सिका है, मिसाल के तौर पर उनको लाख अहादीस याद है और इनको 10,000 अहादीस याद है, तो जिनको लाख अहादीस याद थी या जो एक मशहूर रहे हैं इस मामले में, इस फन में, वो बात अलग तरीके से बयान कर रहे हो, और ये जो कम मारूफ हैं या इनके बारे में कम उलमा ने जो है वो अच्छी बात की है या उनको सिखा करार दिया है और ये कोई अलग बात कर रहे हो, तो ये फिर मुखालफत में आ जाएंगे, मुखालफत उस सिखात। फिर मुखालफत उस सिखात की कुछ कैटेगरीज हैं, उनको बाद में देखते हैं। फिर एक था अगर हाफजा जो है वो बुरा हो। हाफजा बुरा का मतलब क्या है कि एक शख्स उसका उसको चीज सही तरह याद नहीं रहती, तो अब इसमें दो सिचुएशंस हो सकती हैं, एक ये कि उसका शुरू से ही हाफजा कमजोर था, कुछ लोग होते हैं पैदाइशी तौर पे या बचपन से ही हम देखते हैं कि उनका हाफजा इतना मजबूत नहीं होता, तो ऐसे शख्स की रिवायात जो है वो तो एक्सेप्ट नहीं की जाती, लेकिन कभी ऐसा हो सकता है कि पहले हाफजा सही हो लेकिन वक्ती तौर पे हाफजे में कुछ वीकनेस आई हो, किसी बीमारी की वजह से हो सकता है, उम्र की वजह से हो सकता है, कोई हादसा ऐसा हुआ हो जिसकी वजह से हो सकता है, तो ऐसे शख्स की रिवायत का फिर क्या हुक्म होगा? जब जब मालूम हो जाए कि किसी सिचुएशन के बाद हाफजे में इश्यू आया है, तब उनकी रिवायत एक्सेप्ट ना की जाए, लेकिन उससे पहले की जो है वो एक्सेप्ट की जाए, यानी जिसमें इख्तलात ना हो वो एक्सेप्ट की जाएंगी, लेकिन जहां पे पता चल जाए, मिसाल के तौर पे पता चल जाए कि भाई ये जब उस जगह पे गए थे तब से उनका हाफजा कमजोर हुआ था, या उन्होंने उस
गजवे में या उस जंग में या उस जिहाद में जब शिरकत की थी, कोई चोट ऐसी आई थी जिसके बाद उनका हाफजा कमजोर हो गया था, तो उससे पहले की रिवायत कबूल की जाएगी, उसके बाद की नहीं कबूल की जाएंगी। अभी हम यहाँ पे रुकते हैं इंशाल्लाह, फिर आगे अगर मौका मिला मैं आपको बताता हूँ। मैं ऑनलाइन एक सेकंड ब्रेक करूँ, ठीक है जी? जज़ाकुमुल्लाह खैर, सलाम अलैकुम वरहमतुल्लाह वबरकातुह। नमाज के बाद टाइम मिल नहीं सकेगा इंशाल्लाह, आपके शेख आ चुके होंगे तो फिर वही कंटिन्यू करेंगे, ठीक है जी? इंशाल्लाह नेक्स्ट क्लास में आपकी बात